एक दिन एक चूहा बड़े ऐंठन के साथ अपने बिल में बैठा था। तभी बाहर से बिल्ली की आवाज आई, म्याऊं म्याऊं। चूहा डर गया और बोला, फिर आ गई ये म्याऊं वाली आफत। अचानक कुछ देर बाद बिल्ली की आवाज आनी बंद हो गई और बाहर से आवाज आई, भौं भौं। चूहा खुश होकर बोला, वाह, कुत्ता आ गया, अब तो बिल्ली भाग गई होगी। वो बहादुरी से बाहर निकला और जोर से धप्प, बिल्ली ने उसे पकड़ लिया। चूहा चौंक कर बोला, तूने कुत्ते की आवाज कैसे निकाली? बिल्ली मुस्कुराते हुए बोली, अरे भाई, आजकल 2 भाषाएं आनी जरूरी हैं, वरना भूखा मरोगे। चूहा सोचने लगा कि वो कितनी मूर्खता कर चुका है और कि उसे अपनी समझदारी बढ़ानी होगी। अब उसे यह समझ में आ गया था कि हमेशा सचेत रहना और हर आवाज को गंभीरता से लेना कितना जरूरी है। चूहा धीरे धीरे वापस अपने बिल की तरफ बढ़ा, मन में ठान लिया कि अगली बार वह और अधिक समझदारी से काम करेगा। उस दिन के बाद चूहा एक नई सोच के साथ जीने लगा, हर खतरे का सामना करने और अपनी खुद की सुरक्षा करने के लिए सजग